है हमारे कप्तान का ये पैगाम है वजी अजम इमरान खान का और यही पैगाम है पूरी कौम का जो पूरी कौम निकल रही है अपने वजीर अजम ये पैगाम पर वजीर अजम के ऐलान पर इस्लामाबाद चलो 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 इस्लामाबाद चलो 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 इमरान के साथ चलो कप्तान के साथ चलो इन पाकिस्तानी भी देखेंगे आलम इस्लाम भी देखेगी पूरी दुनिया भी देखेगी कि जब नारा लगा कि अमर बिलमारूफ व नहीं अनल मुनकर तो पाकिस्तान की कौम हक और सच के साथ खड़ी हो गई पाकिस्तान की कौम इस बुराई के खिलाफ खड़ी हो गई जो बुराई इस तकरीबन 20-25-30 सालों के अंदर जो इन तमाम ये जो आजकल सियासत के मकरूह किरदार आजकल कट्ठे कट्ठे होकर नजर आ रहे हैं ये जो सियासत के मकरूह किरदार एक हो चुके हैं। मैं समझता हूँ कि इसके इसके साथ पूरी कौम सत्ताईस तारीख को इंसानों का समंदर एक नजर आएगा आज तक हमने बड़ा सुना मिलियन मार्स मिलियन ये मिलियन वो जिसने असली मिलियन जलसा देखना हो जिसने असली दस लाख लोग देखने हो तो तशरीफ़ लाइए मेरे कप्तान की आवाज़ पर आज आइए इस्लामाबाद इन मिलियन मार्च आपको नजर आ जाएगा तो आज से जैसा कि हमारे वजी अजम इमरान ख़ान साहब ने पूरी कौम को वा, वाज एक, एक मैसेज दे दिया है कि अब वक्त आ गया है चूँकि अल्लाह ताला ने मौका दिया कि सारे चोर इकट्ठे हो गए ये सब एक साथ हो गए पहले अलग अलग थे अब एक मोर्चे से सबका शिकार हो जाएगा ये सब चोर ये किरदार जिन्होंने अपने अपने अंदाज़ से किसी ने मुल्क को तोड़ा किसी ने मुल्क को कमज़ोर किया जिस जिसने मुल्क के साथ जो कुछ ज्यादियाँ की, वो सब इकट्ठे हो गए और एक तरफ हमारा कप्तान सादिक और अमीन इमरान खान है और एक तरफ ये भगोड़े ये ये मिस्टर टेन परसेंट टू एटी परसेंट ये सारी बीमारियां इकट्ठी हो गई और इतफाक से सिंध की सबसे बड़ी बीमारी लोटों का व्यापारी नोटों का